अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैर-ओ-आफियत से होंगे। मैं मोहम्मद नासिर और आप देख रहे हैं इजी इलेक्ट्रिक। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम ये एक एलसीडी है जिसके वॉइस का मसला है, इसमें आवाज़ नहीं आ रही। तो ये जो फ़ॉल्ट है ना इसका, ये हम सॉल्व करेंगे और आपको मैं बताऊँगा कि ये किस तरह सॉल्व होता है। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये एलसीडी का कार्ड है। ठीक हो गया जी, ये कार्ड है एलसीडी का जी मुकम्मल। ठीक है। और दोस्तों, ये जो इसका आईसी है ना, ये वाला, ये साउंड आईसी है। ये इसका जो है ना ख़राब हो चुका है। तो अभी इस नंबर का जो आईसी है ना, वो हमारे पास अवेलेबल नहीं है। तो इसकी जगह पे हम 5 वोल्ट एम की किट जो है ना, जो बूफर्स वगैरह में आती है, ठीक है, वो इंस्टॉल करेंगे। तो इसके कनेक्शन करने में आपको सिखाता हूँ कि किस तरह इसके कनेक्शन करेंगे हम, और इसको किस तरह इसमें इंस्टॉल करेंगे। अच्छा, तो दोस्तों, करना क्या है हमने कि इसकी जो है ना तफसीली वीडियो मैंने इस किट की जो है ना पहले अपलोड की है। वो आप देख सकते हैं कि इसके कनेक्शन किस तरह होते हैं। तो इसके कनेक्शन करने के लिए सबसे पहले हमको इसको करंट देना होगा 5 वोल्ट। ये इसका करंट है दोस्तों, ये 5 वोल्ट पॉजिटिव है और ये 5 वोल्ट जो है ना वो नेगेटिव है। तो दोस्तों, इस किट को जो है ना 5 वोल्ट चाहिए होते हैं। ये साउंड किट है बूफर की। अच्छा, तो दोस्तों, अब हमने इस कार्ड पे जो ये 12 वोल्ट पे कार्ड जो है ना वो चलता है। ठीक है। इस पे हमने देख लेना कि 5 वोल्ट कहाँ पे आ रहे हैं, तो वहाँ पे इसको जो है ना 5 वोल्ट हमने दे देने हैं। तो दोस्तों, कोई भी कार्ड है ना, इसका यूएसबी जो पोर्ट होती है ना, उसमें जो सेंटर वाली 2 पॉइंट्स होते हैं ना, ये वाले, एक और एक ये डाटा के होते हैं। और साइड वाले जो होते हैं, एक 5 वोल्ट पॉजिटिव का होता है और 5 वोल्ट एक नेगेटिव होता है, यानी कि ग्राउंड होता है। तो दोस्तों, हमने जो है ना पॉजिटिव की तार वो यहाँ पे लगा देनी है करंट की। इसको करंट यहाँ से देना है। और जो ग्राउंड वाली साइड है इसकी, वहाँ पे हमने इसका नेगेटिव लगा देना है। दोस्तों, ये देख सकते हैं कनेक्शन हमने कर लिए हैं इस तरह। ये पॉजिटिव है, ये 5 वोल्ट पॉजिटिव, और ये 5 वोल्ट नेगेटिव, यानी कि ग्राउंड। तो दोस्तों, ये करंट का इसको तार हमने लगा दी हैं। अब दोस्तों, हमने स्पीकर की वायर लगानी है इसमें। तो दोस्तों, स्पीकर की इसमें इस साइड पे वायर होती हैं, ये लेफ़्ट की है और ये राइट की। तो दोस्तों, इस एलसीडी में एक ही स्पीकर लगा हुआ है, तो इसलिए हमें एक साइड पे इसको लगा देते हैं, चाहे लेफ़्ट पे लगा दें चाहे राइट पे लगा दें। तो दोस्तों, ये स्पीकर की हमने वायर लगा दी हैं। इसके बाद दोस्तों, हमने लगानी है इसकी जो है ना बेस की। ठीक है। तो वो हमने दोस्तों क्या करना है, एक ही वायर लगानी है हमने। ठीक है। क्योंकि स्पीकर इसका एक है, एक ही लानी। ग्राउंड इसकी जो है ना सेंटर वाली ग्राउंड होती है, और एक लेफ़्ट होती है और एक राइट होती है। ये 3 इसकी जो है ना, तो ग्राउंड इसको लगाने की दोस्तों इसमें ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ग्राउंड हमने पहले ही जो है ना ये 5 वोल्ट से जो है ना ग्राउंड इसको दे दिया है किट से, कार्ड से। अच्छा, तो दोस्तों, अब हमने ये जो इसकी ग्राउंड वाली सॉरी बेस वाली जो है ना इसकी ग्राउंड वाली केबल, वो हमने जो है ना इसकी, ये जो है इसकी ऑक्स लीड, इसके ऊपर लगानी है हमने। ऑक्स के दूसरे पॉइंट पे हमने ये वायर लगानी है।
तो दोस्तों हमारे कनेक्शन हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। ये हमारी जो है ना ग्राम की तार, इधर ऑक्स लीड जो है ना कार्ड की ऑक्स लीड, जिस पे हम बार बूफर वगैरह चलाते हैं अलग से लगा कर एलसीडी में, तो वो केबल वहाँ पे दूसरे पॉइंट पे हमने यहाँ पे जो है ना बेस की लगा दी है। और ग्राउंड की इसमें जो है ना दोस्तों वो लगाने की जो है ना ज़रूरत नहीं है। ये आप देख सकते हैं, ये ग्राउंड की ज़रूरत नहीं है और ये जो है ना अपना राइट स्पीकर की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस एलसीडी में एक ही स्पीकर है, दूसरा स्पीकर इसमें मौजूद नहीं है, इसलिए दूसरी वायर की ज़रूरत नहीं है। अगर दो स्पीकर होते तो दोस्तों एक लेफ़्ट और एक राइट पे लगानी थी, ग्राउंड की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती हमको, ठीक है, क्योंकि ग्राउंड का करंट जो है ना हमने इधर से दे दिया है। तो ये जो राइट वाला स्पीकर है, ये स्पीकर नहीं लगा हुआ, ये दूसरे स्पीकर कनेक्शन है। तो दोस्तों कनेक्शन हमारे हो चुके हैं, अब हम इसको जो है ना टेस्ट करते हैं चलाकर। हमारी एलसीडी जो है ना चल चुकी है, इसकी वॉइस आ चुकी है। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।